ये खांसी रुक ही नहीं रही, सांस भी भारी लग रही है। जब वायरस शरीर में प्रवेश करता है, नाक और गले की परत सूज जाती है और वायरस से सांस की नली में सूजन आती है, जिससे नजला और खांसी हो जाती है। दवा बाद में, पहले ये घरेलू नुस्खा लो। अदरक में जिंजरॉल सूजन कम करता है। शहद गले की इरिटेटेड नसों को शांत करता है। अब नाक खुलती हुई लग रही है। भाप बलगम को पतला करती है, साइनस प्रेशर कम करती है। कभी कभी इलाज रसोई में भी मिल जाता है।